दोस्तों, एक ऐसा आदमी जो सो रहा है अपनी मरी पत्नी के साथ, पर क्यों? तो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। लेविन नाम का ये शख्स 16 साल से अपनी पत्नी के साथ सो रहा है। दरअसल लेविन और उनकी पत्नी पामती सियोंग की शादी सन 1975 में हुई, लेकिन साल 2003 में उनकी बीवी का निधन हो गया, जिसके बाद उनको अपनी पत्नी की याद आने लगी। तो उन्होंने अपनी पत्नी के अवशेषों को प्लास्टर, सीमेंट, गोंद और रेत से अपनी पत्नी की मूर्ति बनवाई। और जब से लेविन अपनी पत्नी की मूर्ति के साथ सो रहे हैं, मतलब कुछ भी हो रहा है दुनिया में। गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करना, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है।